हुजूर ने 3 जुमले इरशाद फरमाए। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, सुन फिर, जो तुझे महरूम करे ना उसे दिया कर, और जो तुझसे तोड़े उससे जोड़ा कर। और फरमाया, जो तेरे ऊपर जुल्म करे उसे माफ कर दिया कर, रब तेरे अखलाक को सबसे आला बना देगा। हुजूर ने 3 जुमले इरशाद फरमाए। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, सुन फिर, जो तुझे महरूम करे ना उसे दिया कर, और जो तुझसे तोड़े उससे जोड़ा कर। और फरमाया, जो तेरे ऊपर जुल्म करे उसे माफ कर दिया कर, रब तेरे अखलाक को सबसे आला बना देगा। हुजूर ने 3 जुमले इरशाद फरमाए। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, सुन फिर, जो तुझे महरूम करे ना उसे दिया कर, और जो तुझसे तोड़े उससे जोड़ा कर। और फरमाया, जो तेरे ऊपर जुल्म करे उसे माफ कर दिया कर।